हेलो गाइज, मैं सब पदम नाम एंड यू वॉचिंग कलेक्शन फोटोग्राफी यूट्यूब चैनल। गाइज, मैं आपके लिए फिर से लेके आ गया हूँ 5 बेस्ट फोटोशूट पोज जिनका यूज़ करके आप अपना फोटोशूट बहुत ही शानदार बना सकते हैं। गाइज, यदि आपको ऐसी वीडियो देखना पसंद है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहते हैं। तो आइए शूट को स्टार्ट करते हैं। गाइज, आपको ऐसे शूट के लिए कुछ इस तरीके के बैकग्राउंड की ज़रूरत पड़ेगी। और आते हैं हमारे पहले पोज की तरफ। इस पोज को हमने बिल्कुल सामने से शूट किया है, तो आपको नॉर्मली खड़े होना है, अपनी वॉच को पकड़ना है और कैमरे के जस्ट साइड में देखना है और लुक थोड़ा सा नीचे रहेगा और बहुत शानदार पिक। अब चलते हैं हमारे सेकंड पोज की तरफ। यहाँ पे हमें मोबाइल की मेमोरी फॉलो जाने के कारण वीडियो थोड़ा सा टक्कर टक्कर बनी है, पर आपको इजीली समझ आ जाएगी। तो आपको बिल्कुल नॉर्मल खड़े होना है, कुछ इस तरीके से अपने घड़ी को पकड़ना है और सामने को लुक देना है, थोड़ा सा साइड में लुक देना है। और बहुत शानदार पिक। और अब चलते हैं हमारे तीसरे पोज की तरफ। इस पोज में आपको अपना एक पैर नीचे रखना है, एक पैर को फोल्ड कर लेना है, वॉच की तरफ देखना है और अपने औसांत को फोल्ड कर लेना है जिस हाथ में आपने वॉच पहनी हो। और आपके दूसरे हाथ की उंगली वॉच से थोड़ा सा दूर रहेगी। इस पोज को हम पूरे गेट के साथ लेंगे। और बहुत ही शानदार पिक। आइए गाइस, चलते हैं चौथे पोज की तरफ। इस पोज में आपको सिंपल अपनी दो उंगलियों से वॉच को दिखाना है। इसको आप दो तरीके से ले सकते हैं, एक अपने वॉच को फोकस करके, एक फेस को फोकस करके। और दोनों ही शानदार पोज थे। इसके साथ चलते हैं हम अपने पांचवें पोज की तरफ। इसमें आपको एक पिलर से टिक जाना है, अपना एक पैर नीचे रखना है और दूसरा पैर उसी के जस्ट बाजू में फोल्ड करके रखना है, एक हाथ थोड़ा सा मोड़ लेना है और दूसरा हाथ पॉकेट में जाएगा और थोड़ा सा साइड लुक देंगे। और बहुत शानदार पिक। और हमारी वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। यदि आपने हमारी वीडियो लाइक नहीं करी तो लाइक कर दें। हमें कमेंट में बताएं कि आपको कौन सा पोस्ट सबसे ज़्यादा पसंद आया। यदि आप हमको इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने हमारा लिंक दे दिया है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।